अभी आप देख रहे हैं ये हीरो होंडा का क्रैंक है। आप इसमें चेक करें कि ये जो क्रैंक है, देखिए आप ऐसे ऐसे घुमाएंगे, देखो ये जो आपका कनेक्टिंग रोड है अपने आप रोटेट हो रहा है। इससे जो रोटेट हो रहा है, इस तरह से रोटेट होने का मतलब है कि ये पूरा क्रैंक आपका एकदम फ्री है और स्मूथ है। आप इसमें असेंबल करने की बारी है। ये है मैग्नेट साइड और ये क्लच साइड। आप क्या करना है, इसको इस तरह डालना है मैग्नेट साइड की तरफ और इसको ये रखना है, थोड़ा सा इसको हिलाना होगा और हल्का सा ठोकर लगाएंगे, ये आसानी से घुस जाएगा, समझे। इसी तरह से आप किसी भी क्रैंक को असेंबल कर सकते हैं बिना किसी ठोक ठाक के। आप थोड़ा बहुत इधर से इधर हिलाए, इधर से हिला ले, उसके बाद इसको थोड़ा सा ढंगा दे, आराम से घुस जाएगा। इसके और इसी तरह का वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ठीक है। लाइक कीजिए।